बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं तमाम काश्तकार भाई खैर वफियत नाल होंगे। आज इस वीडियो के अंदर माशाल्लाह जी हल्की हल्की बारिश हो रही, बूंदाबांदी हो रही ढेर सारे इलाके के अंदर, उसकी असर अपनी सारी गंदम की फसल ते, कनोला की फसल ते, चने की फसल ते के असर उसी उसके बारे मालूमात शेयर की जा रही जी। ये बारिश अल्लाह पाक का बड़ा फजल करम है और माशाल्लाह सारे एरिए के अंदर और ढेर सारे एरिए के अंदर रात की हल्की हल्की बारिश बड़ी ज़बरदस्त, कितनी बारिश अच्छी होगी कितना गुजारे दी है, लेकिन बारिश ठीक है। इसका असर माशाल्लाह गंदम की फसल ते, कनोला की फसल ते और ख़ास तौर पर चने की फसल ते बहुत अच्छा असर हो सकता, क्योंकि इस टाइम सारे काश्तकार भाइयों जोड़े है ना खुशकी की वजह तो फसल थोड़ी जा टंपरेचर ज़्यादा हो गया, उस वजह तो सारे काश्तकार भाइयों पानी ज़्यादा लगाना पै रहा है। और दूसरा जी चने की फसल आई बरान ते आई और उसदे भी खुशकी की वजह तो कोई चने की फसल खास नहीं, लेकिन जेड़े कोई गुजारे दे जी जगह अच्छियां जिते वतर थोड़ा जा आई उन्होंने उत्थे चने की फसल मौजूद आई और अलहमदुलिल्लाह वो भी बड़ी ज़बरदस्त हो गई, उस वास्ते फ़ायदेमंद है। कुछ ना कुछ सारे किसान भाई के कंपनसेशन हो गई। वैसे ओवरऑल कनोला की और गंदम की फसल सारे काश्तकार भाइयों वास्ते पहले भी ऑलरेडी ठीक चल रही है और पानी लगा रहे हैं। इस बारिश के नाल आन ते एक तो वो जी सानू बारिश के नाइट्रोजन होंगी है वो तकरीबन इन्हों की गंदम की फसल नूं, कनोला की फसल नूं और यूरी की फसल नूं लग जासी। और दूसरी जो टंपरेचर ज़्यादा होने की वजह तो वतर खुश्क हो रहा है, सारे काश्तकार भाई परेशान हैं, डीजल महंगा इस वजह तो उन्होंने एक पानी की उन्होंने एक बचत हो गई है। और दूसरा माशाल्लाह गंदम और कनोला की फसल जी है ना, कनोला की फसल भी पल्ली बना ली है और गंदम की फसल जी अगेतियां वो तकरीबन सिट्टा निकाल गई, उन्होंने पोलिनेशन का अमल शुरू आई और टंपरेचर भी ठंडा हो गया और मौसम भी बेहतर हो गया। इस वजह तो सारा दाना भी बड़ा मोटा कनोला का और गंदम का और चने भी जोड़े बीज लै रहे हैं उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त बड़ा शानदार हो गए। और दूसरे सारे काश्तकार भाइयों ने बाकी गंदम या कनोला की फसल एक पानी लगाना पिया ना तो वह भी उन्होंने वास्ते इतना मुश्किल को नहीं, क्योंकि इन्होंने वास्ते बड़ा ज़बरदस्त हो गया। बारिश अल्लाह पाक का फजल होंदा और इंशाअल्लाह उम्मीद करते हैं कि अल्लाह पाक बारिश खैर वफियत दी आसी, कोई इस नाल जखड़ न चलसी या कोई जाला बारी तो अल्लाह ताला बचासी। और इदा बहुत ज़बरदस्त और बड़ा बेहतरीन इदा सारी गंदम की फसल ते, कनोला की फसल ते, चने की फसल ते होसी। एक तो सारे काश्तकार भाई पानी तो बच जासन और दूसरा और दाना गंदम का, कनोला का और चने का दाना बड़ा टंपरेचर भी बेहतर हो गया और मौसम ठंडा हो गया और ज़मीन का वतर भी तार हो गया। इस वजह तो हर दाना बड़ा ज़बरदस्त बड़ा शानदार तैयार हो सी और सारे उम्मीद करते हैं कि सारे काश्तकार भाई की फसल भरपूर हो सी। तमाम काश्तकार भाइयों अल्लाह पाक का बड़ा फजल करम होया, तुसी दुआ मंगो कि अल्लाह ताला किसी मुसीबत तू जाला बारी तू जकड़ तू बचाए और खैर वफियत नाल सिलसिला गुजर जाए। इंशाअल्लाह सारियां फसलों की पैदावार बड़ी शानदार हो सी। शुक्रिया। अल्लाह।